क्या आप जानते हैं हवाई जहाज चलाने वाली कंपनी को सबसे ज्यादा खर्चा एरोप्लेन में तेल भरवाने में ही आता है, लेकिन फिर भी पायलट कई बार एरोप्लेन के फ्यूल को हवा में ही गिरा देते हैं। तो क्या हवा में फ्यूल गिराने से कंपनी का नुकसान नहीं होता और आसमान में फ्यूल क्यों गिराया जाता है? चलिए जानते हैं। तो दोस्तों, कंपनी द्वारा एक हवाई जहाज में उतना ही फ्यूल डाला जाता है जितने की प्लेन को जरूरत होती है, क्योंकि ज्यादा फ्यूल डालने से प्लेन भारी हो जाता है और माइलेज भी कम देता है। लेकिन वही कभी कभी जब हवाई जहाज में कोई खराबी आ जाए या फिर किसी और कारण से प्लेन को बीच में ही लैंड करवाना पड़े तो प्लेन में मौजूद फ्यूल को हवा में ही गिराना पड़ता है, जिसे फ्यूल डंपिंग कहा जाता है। फ्यूल डंपिंग आमतौर पर 5000 फीट या इससे अधिक की ऊंचाई पर किया जाता है ताकि फ्यूल हवा में ही वाष्पित हो जाए, क्योंकि अगर प्लेन का वजन ज्यादा हुआ तो लैंडिंग के समय पंखों और लैंडिंग गियर पर दबाव बढ़ने से बैलेंस बिगड़ने का खतरा हमेशा बना रहता है।